स्वागत है आपका हमारे चैनल रेयर स्मार्ट में। हम में से हर किसी को अलग अलग रंगों की ड्रेस पहनना बहुत अच्छा लगता हो, चाहे वो साड़ी हो, सूट हो या फिर आपके अपने मनपसंद कोई भी ड्रेसेस हो। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि जिन्हें दिन के हिसाब से कलर्स पहनना अच्छा लगता है। तो हम इस वीडियो में लेकर आए हैं आपके लिए कि किस दिन हमें कौन से कलर्स की ड्रेस पहनना चाहिए। तो आइए देखते हैं, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सोमवार और मंगलवार को किस रंग के कपड़े पहने। तो चलिए जानते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सोमवार का दिन शिव भगवान को समर्पित है और सोमवार का संबंध चंद्र से भी है, इसीलिए इस दिन सफ़ेद कपड़े पहने जाते हैं। सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक होता है और ये मन को बहुत शांत करता है। तो आप पहन सकते हैं सोमवार को वाइट कलर या फिर आप हल्का क्रीम कलर भी पहन सकते हैं। इस दिन ज़्यादा डार्क कपड़े ना पहने तो बहुत ही शुभ होगा ये दिन आपके लिए। और अगर आप जीन्स पहनने के शौकीन हैं, पैंट्स पहनते हैं, तो आपको ऊपर शर्ट वाइट कलर की पहन सकते हो। और अगर आप दिन के हिसाब से कपड़े पहन रहे हैं तो बॉटम आप किसी भी कलर का ले सकते हो। बस आपको शर्ट या फिर कुर्ता जो भी आप पहने पैंट के ऊपर, उसे डे के हिसाब से पहनना है। इस तरह दिन के हिसाब से कपड़े पहनने पर आपको एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। अगर आप एकदम वाइट नहीं पहनना चाहते हो तो आप कॉम्बिनेशन में पहन सकते हो। एकदम प्लेन नहीं पहनना है तो भी पहन सकते हो, पर वाइट जरूर शामिल करें सोमवार के दिन। चलिए जानते हैं, मंगलवार को आपको रेड कलर पहनना है क्योंकि ये बजरंगबली का दिन होता है। तो इस दिन आप रेड कलर पहन सकते हो या फिर हल्का संतरी कलर भी। इस दिन भी आप इस तरह से मैचिंग पहन सकते हो या फिर इस तरह से कॉन्ट्रास्ट में पहन सकते हो। रेड के साथ आप वाइट चुनरी ले सकते हो, बहुत ही खूबसूरत सा और प्यारा सा लुक लगता है। और वैसे भी लाल रंग को बहुत ही शुभ माना गया है, ये सौभाग्य का प्रतीक होता है। और जब भी किसी पूजा पाठ की या फिर किसी खास धार्मिक फंक्शन की बात होती है तो सबसे पहले हमें लाल रंग का ही ध्यान आता है। तो हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो जब भी आप ड्रेस पहने तो दिन के हिसाब से पहने कलर्स को। तो सोमवार को सफ़ेद और मंगलवार को रेड कलर शामिल करें। तो मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में नए आइडियाज़ के साथ। खुश रहें, स्वस्थ रहें।